Hey guys, welcome to an academy. So this is our YouTube channel, Let's Crack 11 CBSE Commerce. I'm Riti Spandana, I've done my BTEC. I have 9 years plus teaching experience and I'm a faculty in Hyderabad. So quick note about our Unacademy platform. What is it that you're going to get on our Unacademy app? Okay, let's have a quick review of that. So we have daily live classes. So daily live classes आपको घर बैठे सिर्फ एक अच्छे internet connection के साथ जो है आपको एक real time classroom experience देगा. So basically आपके जो भी doubts है आप आराम से उनको educator से clarify कर सकते हो जैसे class चलते रहेगा. लाइव टेस्ट और क्विजेज भी अवेलेबल है विच बेसिकली विल हेल्प यू इन एनालाइजिंग व्हाट आर योर स्ट्रॉन्ग एरियाज एंड वीक एरियाज सो दैट यू कैन इम्प्रूव ऑन देम बिफोर योर एग्जाम. स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज सो बेसिकली दिस मीन्स दैट ऑल ऑफ द कोर्स स्ट्रक्चर्स दैट वी हैव वेदर इट इज सी बी एस ई 11th और एन टी एस ई और नीट और एनी अदर एग्जामिनेशन दैट यू आर प्रिपेरिंग फॉर सारे सब्जेक्ट्स कवर्ड रहेंगे इसमें. सारा सिलेबस कवर्ड रहेगा इसमें और उस ईयर का जो भी सिलेबस चेंजेस रहेंगे दैट ऑल्सो विल बी इनकॉर्पोरेटेड इन द स्ट्रक्चर कोर्स स्ट्रक्चर. We have unlimited access to all the videos. Yani, आप अगर कोई live session miss भी करते हो, you don't have to worry about it. You can always have a recorded session to access. Okay? So that's one advantage. Second, अगर आपका exam है और कोई एक particular topic आपको दोबारा attend करना है, समझ में नहीं आया है, that also you can do with your unlimited access. All you have to do is download our Unacademy Learning app और app download करने के बाद यहाँ पर आपको सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर choose करना है कौन से class के लिए आप पढ़ाना कौन से class का आप session लेना चाहते हो पढ़ना चाहते हो and you are good to go. We are also available on Telegram platform so you can find the Telegram app link and also our channel link and my Unacademy educator profile and a feedback form in the description box below. So we have subscription, dual subscription now. So class 11th or 12th ka dual subscription hai. तो दोनों क्लासेस का आप एक साथ सब्सक्रिप्शन ले सकते हो. यानी अगर आप क्लास 11th में हो अभी तो आप ड्यूअल सब्सक्रिप्शन लोगे तो आपको 12th के बोर्ड एग्जाम्स तक का पूरा सपोर्ट और कोर्सेज और लेसन्स और सेशंस मिलेंगे. द एक्चुअल फी फॉर 24 मंथ्स यानी दोनों ईयर्स का है 25,000 रुपीज़. बट अगर आप मेरा कोड यूज़ करोगे RITI यू कैन अवेल अ 10% डिस्काउंट और आपका फ़ी हो जाएगा सिर्फ 22,500. और यू कैन पे दिस फी यूजिंग योर 6 मंथ्स 12 मंथ्स 24 मंथ्स नो कॉस्ट EMI यानी इंटरेस्ट फ्री EMI में भी आप पेमेंट कर सकते हो इसका. All you have to do is use my code RITI so that you can avail your 10% discount. So today we are discussing Vavan Word's poems. This we have already done. We have done this also. So we have already done the first 3 poems.
So haiku is a Japanese three-line poem, okay, usually having 17 syllables and expresses a single thought. English imitations of the haiku are also very popular. So haiku is what? It's a Japanese poem. Ye third or fourth century Japan mein start kiya gaya hai ye form of poetry. Isko haiku bolte hai, okay? कोबरा हिज ज्वेल्ड क्राउन एंड हिप्नोटिक स्वे एंथ्राल बी वेयर द लीथल फैंग्स. ओके, सो ज्वेल्ड क्राउन यानी जो कोबरा का इस प्रकार से जो स्ट्रक्चर है, ओके, सो दिस इज़ अ कोबरा. यहाँ पे उसको ऐसे आइस के जैसे एक छोटा सा स्ट्रक्चर होता है कोबरा के ऊपर, इसकी बात हो रही है यहाँ पे. ओके, सो हिप्नोटिक स्वे एंथ्राल, स्वे यानी ये इस प्रकार से चलता है उसको बता रहे हैं, एंथ्राल यानी अट्रैक्ट. Okay, beware the lethal fangs. Night, so this was one on cobra. Okay, night, clouds appear and bring to men a chance to rest looking at the moon. So basically in haiku what happens is the first line koi ek banda likhta hai, dusra line dusra banda likhta hai, तीसरा लाइन तीसरा बंदा लिखता है. इस प्रकार से ये जो पोएम है इट्स अ कॉम्बिनेशन ऑफ डिफरेंट थॉट्स. Alone, won't you come and see loneliness? Just one leaf from the kiri tree. Okay, so all these are combinations of random thoughts. Let's look at the next poem, which is Telephone Conversation. The price seemed reasonable. I hope it's all clear to you, everybody. Okay. The price seemed reasonable, location indifferent. The landlady swore she lived off premises. Nothing remained but self-concession. Confession, okay. So, yahan pe ek location ki baat ho rahi hai. The location is reasonably priced. यानी कॉस्ट इफेक्टिव है. ओके, रीजनेबल है प्राइस, और लोकेशन जो है वो इनडिफरेंट है, यानी किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता वहाँ पे क्या हो रहा है, यानी इट्स वेरी प्राइवेट. तो यहाँ पे किसकी बात हो रही है? प्राइवेसी की बात हो रही है. But self-confession,
Madam, I hate a wasted journey. I'm African. Silence, transmission of pressurized good breathing. So here, he's talking about a particular conversation here. Nothing remained but self-confession. Yani, koi bhi nahi hoga unless you know that what you're doing is wrong. Okay. Madam, I warned. I hate a wasted journey. I'm African. Silence. Silenced transmission of pressurized good breeding. Yani, koi ek person jo bahut hi achha pala bada ho, वो जो है वो चुपचाप रहता है अनकंफर्टेबल सिचुएशंस में, तो उसकी यहाँ पे बात हो रही है. वॉइस व्हेन इट केम लिपस्टिक कोटेड लॉन्ग गोल्ड रोल्ड सिगरेट होल्डर पाइप्ड कॉट आई वॉज फाउली हाउ डार्क आई हैड नॉट मिस हर्ड आर यू लाइट और वेरी डार्क. सो यहाँ पे कलर की बात हो रही है, स्किन कलर की बात हो रही है, सब कोई कलर की नहीं, स्किन कलर की बात हो रही है. वाई? बिकॉज उसने बोला है कि वो अफ्रीकन है. तो यहाँ पे प्रॉबेबली दे टॉकिंग अबाउट हाउ यूजुअली यू नो सम ऑफ यू नो वेरी यू नो ओल्डन डेज में, बहुत साल पहले जब रेसिज्म बहुत ज़्यादा था, उस समय की बात है ये. सो यूजुअली लोग जो है वो रेस देखकर उनके घर रेंट पे देना है या नहीं देना है, ये चीज़ें जो है वहाँ पे बहुत कॉमन होती थी. सो यहाँ पे द लेडी ऑल्सो आस्क्स व्हाट इज द स्किन कलर, हाउ डार्क आर यू. सो हियर यहाँ पे जो आई हैड नॉट मिस हर्ड, ये जो पर्टिकुलर स्टेटमेंट है, इससे हमको क्या समझ में आता है कि जो पोएट है, जो बात करने वाला जो नरेटर है, उसके लिए ये नया नहीं था. ओके. देन बटन ए स्टेंच ऑफ रैंसिड ब्रेथ ऑफ पब्लिक हाइड एंड स्पीक रेड बूथ रेड पिलो बॉक्स रेड डबल टीयर्ड ओमनी बस क्वेल्चिंग टा इट वॉज रियल. ओके. यानी हाँ, उसने एक्चुअल में ये क्वेश्चन पूछा है, इट वॉज रियल. Shamed by my ill-mannered silence, surrender, pushed dumbfounded to beg simplification. Okay, my ill-mannered silence, yani maine answer nahi diya hai. Surrender, pushed dumbfounded to beg simplification. Considerate she was varying the emphasis. Are you dark or very light? Revelation came. You mean like plain or milk chocolate? Her accent was clinical, crushing in its light impersonality. तो डार्क और लाइट का मतलब उसको बहुत ज़्यादा समझ में नहीं आया और उसको थोड़ा सा बुरा लगा है, तो उसने जवाब नहीं दिया. तो उसने फिर से पूछा उसने कि तुम डार्क हो या लाइट हो. यू तो उसने जवाब दिया, यू मीन लाइक प्लेन और मिल्क चॉकलेट. हर एसेंट वॉज क्लिनिकल क्रैशिंग इन इट्स लाइट इम्पर्सनैलिटी रैपिडली वेव लेंथ एडजस्टेड आई चोज वेस्ट अफ्रीकन sapien, he wanted to say sapien, yani human being, okay. And as afterthought, down in my passport, signs for spectroscopic flight of fancy, till truthfulness changed her accent hard on the mouthpiece. Yani, जब तक वो सच नहीं बोलती है और अपना accent change नहीं करती है, तब तक वो काम आएगा करके उसने जो है वेस्ट अफ्रीकन बताया, बट उसने डाउन इन माई पासपोर्ट करके पासपोर्ट दिखा दिया. अब तुम खुद चेक कर लो मेरा कलर क्या है. व्हाट्स दैट कंसीडिंग डोंट नो व्हाट दैट इज लाइक ब्रूनेट दैट्स डार्क इजंट इट नॉट ऑल टुगेदर फेशियली आई एम ब्रूनेट बट मैडम यू शुड सी द रेस्ट ऑफ मी पाम ऑफ माई हैंड सोल्स ऑफ माई फीट एंड अ पेरोक्साइड ब्लॉन्ड फ्रिक्शन कॉज्ड. सो वो क्या बता रही है कि तो अगर आप पूछोगे कि क्या मैं ब्रूनेट, ब्रूनेट इज ब्लैक. ओके. ब्रूनेट इज अ कलर. ब्रूनेट मींस ब्लैक. यूजुअली ब्रूनेट जो है दैट इज यूज्ड फॉर हेयर कलर. ओके. ब्लॉन्ड एंड ब्रूनेट आई यूजुअली रेफर टू हेयर कलर्स. ब्लॉन्ड इज गोल्डन कलर और वाइट हेयर. Whereas brunette is brown or
black color. Okay. Foolishly, madam, by sitting down, has turned that's all. So basically, he is a famous Nigerian poet and playwright. He was educated at the Government College of in Ibadan, Nigeria, and later at Leeds University, England, where he took a degree in English. He taught in the London schools and also worked in the Royal Court Theatre. He returned to Nigeria when he was about 25. Okay, so these are the two poems that we are discussing today. Peroxide blonde यानी जो कलर करते हैं वो लोग जो है peroxide, हाइड्रोजन peroxide यूज़ करते हैं अपने बालों को कलर करने के लिए, ब्लीच करने के लिए. सो दैट इज़ वॉट ही मीन्स या रेवन ब्लैक. रेवन इज अ क्रो, अ स्पीशीज ऑफ क्रो इज अ रेवन. सो उतना ब्लैक है. ओके, रैंसिड इज एसिडिक, बैड स्मेल. ओके, हेलो अनमोल. ओके, सो वी विल कंटिन्यू विथ मोर पोएम्स इन द नेक्स्ट सेशन. So you can use my code RITI Riti to enroll into any of the sessions or take any subscription to avail your 10% discount. Thank you very much. See, I hope to see you all again in the next session.